वीडियो पर क्लिक कर सो तो वीडियो जो मल से पी डी एफ पर क्लिक कर सो तो तक पीडीएफ डी एफ जो मल से तो आशा राखो छो अमरी एप्लिकेशन आप सौ ने गम से जरूर डाउनलॉड करजो मित्रों तो चलो मित्रों हम शुरू करिए पाठ छठो प्रश्न एक सही विकल्प चुनकर सही का निशान कीजिए पहला पांच साल की उम्र में रेशमा को कौन सी बीमारी हुई तो उत्तर होगा पोलियो दूसरा पोलियो की बीमारी से रेशमा के शरीर का कौन सा अंग प्रभावित हुआ था तो उत्तर होगा पैर। तीसरा अंधेरे पर उजाले की जीत का त्योहार दीपावली चौथा रेशमा जिंदा दिली से अपना जीवन जी रही थी वाक्य में रेखांकित शब्द जिंदा दिली का अर्थ क्या होता है तो जिंदा दिली का अर्थ होता है खुश मिजाजी पांचवा बस आप मुझे सामान की लिस्ट और एक थैला दे दीजिए यह विधान कौन बोलता है तो उत्तर होगा रेशमा प्रश्न दो निम्नलिखित वाक्य पढ़िए अब इन वाक्यों को कहानी के घटना क्रम में लिखिए तो पहला वाक्य होगा घर के सभी लोग सफाई में व्यस्त थे दूसरा माने रसोई घर में सारे बर्तन डिब्बे बोतलें नीचे उतारकर साफ कर दिए थे तीसरा रेशमा और गोलू बड़े ध्यान से दादाजी की बातें सुन रहे थे चौथा थोड़ी देर बाद रेशमा सारा सामान लेकर लौटी पांचवा सभी लोग खिलखिलाकर हंस पड़े प्रश्न तीन निम्नलिखित प्रश्नों के उत्तर दो तीन वाक्यों में लिखिए पहला रेशमा के घर के लोग सफाई क्यों कर रहे थे तो दीपावली का त्योहार निकट था त्योहार से पहले ही सब घरों में साफ सफाई होने लगती है इसलिए सुबह से घर के सभी लोग साफ सफाई कर रहे थे दूसरा, रेशमा अपना जीवन किस तरह जी रही है तो पोलियो के कारण रेशमा के पैर निकम में हो गए थे लेकिन इस शारीरिक कमी का उसके मन पर कोई असर नहीं हुआ वह अपने सारे काम स्वयं करती है वह अपने काम के लिए किसी पर निर्भर नहीं रहती घर के कामों में भी वह पूरी लगन से माँ का हाथ बटाती है अपनी पहिएदार कुर्सी पर बैठकर वह बाजार से सामान भी ले आती है सचमुच रेशमा एक जिंदा दिल लड़की है तीसरा प्रश्न दीपावली का त्योहार किस खुशी में मनाया जाता है तो दीपावली के त्योहार के बारे में दादी ने रेशमा और गोलू को बताया कि इस दिन श्री राम रावण को पराजित कर अयोध्या लौटे थे दीपावली का त्योहार सूचित करता है कि बुराई पर अच्छाई और असत्य पर सत्य की सदा जीत होती है यह अंधकार पर उजाले की जीत का त्योहार है चौथा दीपावली में आपके घर कौन कौन सी मिठाइयाँ बनती है तो मालपुए चूरमा चूरमे के लड्डू गुलाब जामुन बेसन के लड्डू आटे के लड्डू पेंडा बर्फी घुघरा जलेबी आदि मिठाइया बनती है पांचवा रेशमा के दोनों पैरों ने काम करना क्यों बंद कर दिया था तो रेशमा जब पांच साल की थी तभी उसके दोनों पैर काम काम कर काम कर नहीं सकते थे उसे बहुत तेज बुखार हुआ और घुटनों से नीचे दोनों पाव एकदम बेजान हो गए बहुत इलाज करवाया पर रेशमा के पाव में जान नहीं आई उसे पोलियो हो गया था इस वजह से रेशमा के दोनों पैरों ने काम करना बंद कर दिया प्रश्न चार सोचकर या अपने मित्रों से चर्चा करके नीचे दिए गए प्रश्नों के उत्तर लिखिए पहला आपके परिवार में दीपावली किस तरह मनाई जाती है तो इस त्योहार के आने के कई दिन पहले से ही घरों की लिपाई पुताई सजावट प्रारंभ हो जाती है इन दिन पहनने के लिए नए कपड़े बनवाए जाते हैं मिठाइया बनाई जाती है इस दिन देवी लक्ष्मी की पूजा की जाती है इसलिए उनके आगमन और स्वागत के लिए घरों को सजाया जाता है यह त्योहार पांच दिनों तक मनाया जाता है दूसरा पटाखे छुड़ाते वक्त किन बातों का ध्यान रखना चाहिए तो पटाखे फोड़ते समय जितने खुशी देते हैं उतना ही आपकी एक और छोटी सी गलती भी आप पर भारी पड़ सकती है इसलिए पटाखे बड़ों की देखरेख में ही जलाएं खास तौर पर बच्चे अपने माता पिता के बिना पटाखे न जलाये क्योंकि ऐसे में उनको नुकसान पहुंचने का खतरा सबसे ज्यादा होता है तीसरा कोई भी त्योहार आने से पहले आपके घर में कौन कौन सी तैयारियां होती है तो हमारे घर में सर्वप्रथम पूरे घर की साफ सफाई की जाती है सभी चीजों को झाड़ू पोछा करके व्यवस्थित ढंग से रखा जाता है बाद कुछ मीठे और कुछ नमकीन पकवान बनाए जाते हैं परिवार के सदस्यों के लिए नए कपड़े सिलाई खरीदे जाते हैं चौथा पटाखे जलाने से हवा दूषित होती है या नहीं आपके विचार लिखिए तो दीपावली के त्योहार के दौरान वायु प्रदूषण का स्तर काफी बढ़ जाता है पटाखों के जलने के कारण निकलने वाले धुएं के कारण वायु की काफी प्रदूषित हो जाती है जिससे लोगों को सांस लेने में भी काफी दिक्कत होती है भारी मात्रा में पटाखों को, को जलाने का यह प्रभाव दिवाली के कई दिनों बाद तक बना रहता है होटल दावत शुद्ध शाकाहारी मेनू कार्ड को देखकर आपको प्रश्न के उत्तर देने हैं पहला प्रश्न यहां किस होटल का मेनू कार्ड दिया गया है तो होटल दावत दूसरा होटल सुबह कितने बजे खुलती है तो दस बजे खुलती है होटल शाम कितने बजे बंद होती है तो शाम को नौ बजे बंद होती है आप होटल दावत में एक हाफ फ्राई एक हाफ सेव टमाटर और पांच बटर रोटी खाते हैं तो आपको कितना बिल भुगतान करना होगा तो एक सौ चालीस रूपये पांचवा आप अपने मित्रों के साथ होटल दावत में चाय पीने गए एक हाफ चाय और दो फुल कॉफी आपने पी तो कितना बिल भुगतान करना होगा तो पचास रुपये छठा होटल दावत में खास सुविधा कौन सी है तो पार्सल की सातवां होटल दावत से आपको पार्सल मंगवाना है तो किस समय मंगवाओगे तो ग्यारह से एक बजे प्रश्न निम्नलिखित शब्दों का वाक्य में प्रयोग कीजिए पोलियो तो रेशमा को पोलियो हुआ था दूसरा विकलांग तो रेशमा विकलांग हो चुकी थी तीसरा प्रसाद तो माँ मंदिर में प्रसाद लाई बर्तन तो माँ बर्तन साफ कर रही थी और कुर्सी तो वह कुर्सी पर बैठ जाओ प्रश्न सात उचित विकल्प चुनकर अर्थ लिखिए जिसमें जिंदा दिली यानी खुशमिजाजी व्यस्त का कामों में लगा हुना दैनिक का रोजाना बेजान का होगा निर्जीव उत्सुकता का होगा तीव्र इच्छा बुजुर्ग का बड़े बूढ़े व्यवस्थित का ढंग से और प्रकाश का होगा रोशनी प्रश्न सात बार नीचे दिए गए शब्दों के विरुद्धार्थी शब्द पर गोल कीजिए और मूल शब्द का वाक्य प्रयोग कीजिए सुबह का विरुद्धार्थी शाम वाक्य होगा सुबह आज मैं जल्दी उठी थी प्रकाश का विरुद्धार्थी होगा अंधकार वाक्य प्रकाश चारों ओर फैला हुआ था मित्र का विरुद्धार्थी शत्रु वाक्य होगा वह मेरा मित्र है अच्छाई का विरुद्धार्थी होगा बुराई वाक्य हमें हमेशा अच्छाई करनी चाहिए निर्दोष का होगा दोषित और वाक्य होगा वह निर्दोष है प्रश्नार्थ रेखांकित शब्द का वचन परिवर्तन करके वाक्य फिर से लिखिए तो वाक्य इस प्रकार होगा हम पुस्तक पढ़ रहे हैं। लड़किया का होगा लड़की मैदान में खेल रही है केला का होगा केले तो उसने केले खाए पक्षी का होगा पक्षी पेड़ पर पक्षियों के घोंसले हैं और मरीज का होगा मरीज तो डॉक्टर ने मरीजों की अच्छी तरह से देखभाल की प्रश्न नौ मुहावरे का अर्थ देकर वाक्य में प्रयोग कीजिए पहला आंखों का तारा होना तो बहुत प्यारा होना वाक्य राकेश अपनी माँ की आंखों का तारा है हाथ बटाना यानि कि काम में मदद करना वाक्य होगा दीदी घर के कामों में माँ का हाथ बटाती है तीसरा पीठ थपथपाना जिसका अर्थ होगा शाबाशी देना वाक्य होगा मुझे प्रतियोगिता में इनाम मिलने पर पिताजी ने मेरी पीठ थपथपाई प्रश्न दस निम्नलिखित शब्दों में से संज्ञा सर्वनाम और विशेषण को पहचान कर कोष्टक में लिखिए और किन्हीं दो दो का शब्दों का वाक्य में प्रयोग कीजिए जिसमें संज्ञा में होगा हिमालय नदी गंगा और पहाड़ सर्वनाम में यह आप और वह और विशेषण में अच्छा महान और तीन चलिए तो वाक्य बनाते हैं जिसमें हिमालय बड़ा पर्वत है गंगा भारत की बड़ी नदी है आप कौन है वह लड़की कब से खड़ी है वो महान इंसान थे यहां पर तीन लड़के बैठे हैं। शब्द कोश के क्रमानुसार लिखिए जिसमें पहला आएगा आकाश अंगूर, गरीब

ધોરણ છ તમામ વિષયના સાધે સોલ્યુશન સાધેપોથી સોલ્યુશનની પીડીએફ મળી રહેશે આશા કરું છું અમારી એપ્લિકેશન આપ સૌને ગમે જરૂરથી ડાઉનલોડ કરજો ફરી મળીશું નવા પાઠ સાથે ત્યાં સુધી આવજો